स्टैंडर्ड। और मात्र चली है मीटर में आप देख सकते हैं 8,524 किलोमीटर। और 1 महीना हुआ है इसे कार्बोरेटर में कन्वर्ट कराई है भाई ने कहीं पे। और इसमें आवाज़ें आ रही हैं और किस तरीके की आवाज़ आ रही है और किस कारण से आवाज़ आ रही है वो आपको दिखाते हैं। क्या करने वाले हैं इस गाड़ी में, पहले आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। आप इंजन में इसकी आवाज़ें सुन सकते हैं किस तरीके की आ रही है और इसके लिए क्या काम करना पड़ेगा हमें और इसमें कहाँ प्रॉब्लम है। छोटी सी प्रॉब्लम है, जहाँ भी जिसने भी इसमें काम करा है गलत काम करा है वो भी आपको दिखाता हूँ क्या गलत काम करा है। और इन गाड़ी वाले भाई ने कहीं किसी मिस्त्री से पता भी करा था, इसका 8 से 9 हज़ार रुपये खर्चा बताया था कि हाइड्रोलिक टाइपिड चेंज होंगे, ये चेंज होगा, वो चेंज होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। चलते हैं फटाफट इसकी प्रॉब्लम कहाँ आ रही है वो भी आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। फाइनली फ्रेंड्स कहाँ प्रॉब्लम आ रही है आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी में। पहले नहीं खोलते हैं इसका ऑयल फिल्टर प्लेट। कभी भी अगर आपकी गाड़ी में आवाज़ आती है इस तरीके की तो सबसे पहले आपको ऑयल फिल्टर इसका चेक करना है फ्रेंड्स। खोलकर गाड़ी में इंजन ऑयल भी हैगा, लेकिन ऑयल फिल्टर की आप हालत देख रहे हैं, फटने को तैयार हो रहा है। पूरा ऑयल फिल्टर इसका चौक पड़ा है, आप देख सकते हैं क्या हालत है ऑयल फिल्टर की। और कपड़े से साफ करके दिखाता हूँ आपको। ये आप देख सकते हैं ऑयल फिल्टर की हालत। बाकी निकालते हैं इसका इंजन ऑयल पूरा। और ये सब जो नॉलेज है दोस्तों, ये जब आप जितने पुराने होते जाते हैं काम करते करते, तब जाके आपको आइडिया लगते हैं कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर है। नए बंदे के पास जाएंगे वो तो ये बोलेगा कि ये चेंज होगा और वो चेंज होगा, और जिसे नॉलेज है वो एक बार में गाड़ी को पकड़ लेगा कहाँ पर फॉल्ट है गाड़ी में। इंजन ऑयल की भी हालत ख़राब हुई पड़ी है। बाकी 2 बोल्ट और हैं, उनको भी खोल के इसका ऑयल निकाल लेते हैं और इसमें इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर डालेंगे, आपको दिखाएंगे और उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करके भी दिखाएंगे आपको। बाकी ये रहा इसका पुराना वाला ऑयल, और ऑयल भी लगभग पूरा ही निकला है, 200-250 ग्राम कम होगा। और ये रहा हमारा नया इंजन ऑयल और वो रहा ऑयल फिल्टर। बाकी डालते हैं इनको फटाफट। और ऑयल फिल्टर भी किस तरीके से आपको जब भी नया लगाना है वो भी आपको तरीका दिखाता हूँ। जब भी अगर आप ऑयल फिल्टर लगाते हैं तो एकदम डायरेक्ट इस तरीके से ना लगाएं। किस तरीके से लगाना चाहिए जो सही तरीका है वो भी आपको बताता हूँ फ्रेंड। अगर आपने मेरी ऑयल फिल्टर वाली वीडियो नहीं देखी है तो, क्योंकि ऑयल फिल्टर इसका ये लोकल था पुराना वाला और ये चौक हो गया था। और ऑयल जो फिल्टर होके हमारा जाता है यहाँ से ऊपर की तरफ, हेड ब्रोकर हाइड्रोलिक टाइपिड वगैरह फिल्टर होकर यहीं से जाता है। जब हमारा ऑयल फिल्टर ही नीचे चौक हो जाएगा तो इंजन ऑयल ऊपर तो बिल्कुल जाएगा ही नहीं तरह। टीप ले ली और ये डाला इसमें ऑयल फिल्टर, और ये है हमारा इंजन ऑयल। बाकी डालते हैं इसको। नीचे के बोल्ट वगैरह हमने लगा दिए थे फ्रेंड्स। और सामान जब भी इस्तेमाल करें ऑयल फील्ड के अंदर
ओरिजिनल ही पार्ट डाले हैं। आपको वीडियो में बाहर का शोर भी आ रहा होगा। अभी फ़िलहाल मेरे पास माइक नहीं है दोस्तों, जब माइक ले लूँगा थोड़ा और ढंग से काम करूँगा। अभी ढंग से वीडियो बना नहीं पा रहा हूँ, काम का भी प्रेशर होता है, जब समय मिलता है तभी वीडियो बना पाते हैं। करते हैं इसके फटाफट से बोल्ट टाइट। और जब भी इंजन ऑयल चेंज कराएं तो ऑयल फिल्टर भी ज़रूर चेंज करें फ्रेंड्स। हमारा ऑयल भी लग गया, ऑयल फिल्टर भी फिटिंग हो चुका है। बाकी भाई एक काम करना, आप गाड़ी को स्टार्ट करना। बाकी गाड़ी को 10 मिनट छोड़ेंगे, जो कि इसके हाइड्रोलिक टाइपिट वगैरह वहाँ तक ऑयल पहुँच जाए। अब जैसे जैसे ऑयल ऊपर पहुँचेगा हाइड्रोलिक टाइपिट वगैरह में, इसका साउंड कम होता जाएगा फ्रेंड्स। अब आप देख सकते हैं पहले के मुकाबले बहुत ही आवाज़ अच्छी हो चुकी है फ्रेंड्स। फाइनली फ्रेंड्स, आपने देख लिया क्या प्रॉब्लम थी, छोटी सी प्रॉब्लम थी, और इसके लिए कोई मिस्त्री 8,000 9,000 इस तरीके से पैसे मांग रहे थे। बाकी ऐसी कमाई को भी कहाँ लेके जाओगे यार, फालतू किसी से कमा के। बाकी फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। बाकी फिर मिलते हैं दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।